आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बता रहा हूँ, एक सीलिंग फैन जो कि हेवी वेट था, वो भी पुराने जमाने का सीलिंग फैन है। वो कस्टमर सामने था कि फैन को बना के लेके गए। हमारे पास ऑलरेडी हमारे पास फास्ट सर्विस देने की हमारी पूरी कोशिश रहती। जब जो भी चीज लेके आया बना के दे देते आपके सामने। कस्टमर का फैन भी उनके सामने बन गया। ये भी पुराने जमाने का ही फैन है, जो कि इससे पहले एक वीडियो डाला था हमें 80 साल पुराना फैन। ये भी 40-50 साल पुराना फैन ही है। ये भी देखिए, कस्टमर बना लिए, लेके भी चले गए। कस्टमर को हमारे काम सेटिस्फेक्शन मिला। चेक कराया मैं, लिया, चेक कराया मैं, दे दिया मैं, कस्टमर लेके चले गए। आपको भी ऐसी कुछ भी चीज बनाना है तो ओल्ड हाईटेक इलेक्ट्रिकल पे लेके आ सकते हैं आप। शाहीन नगर पे लोकेटेड है। आप जो है जब सामान बनाना लेके चले, आपके सामने करके देते। लोकेशन अगर आप चंद्रानगुट्टा बारकस से आ रहे हैं तो आपको लेफ्ट साइड में पड़ जाती है। अगर पहाड़ी शरीफ से आ रहे हैं आप तो राइट साइड में पड़ जाती है। आप ओल्ड हाईटेक इलेक्ट्रिकल।